हेलो फ्रेंड्स, आज हम फिर से अहमदाबाद से चलकर गुजरात जाने वाली ट्रेन में मुसाफरी करेंगे। ये जो मैं अभी आपको दिखा रहा हूँ वो गांधीग्राम रेलवे स्टेशन का प्लेटफॉर्म नंबर 1 पे, जिस पे अहमदाबाद से चलकर गुजरात जाने वाली ट्रेन अभी आ चुकी है। ये गांधीग्राम रेलवे स्टेशन से 6 बजे चलेगी और 10 बजे से पहले हमको गुजरात पहुँचाएगी। तो ये जो अभी आप देख रहे हैं वो पूरा गांधीग्राम रेलवे स्टेशन का नज़रिया है।